वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। और आज के वीडियो में गाइज मैं ये जो साउंड बार का मेरा पूरा सेटअप है उसको मैं इस वाले एम्पलीफायर में टेस्टिंग करके देखने वाला हूँ कि एक्चुअल में साउंड बार बनने के बाद हमारा किस तरीके से यहाँ पे साउंड निकल के आने वाला है। और यहाँ पे ये छोटे वाले जो न्यूडिनियम मैग्नेट के स्पीकर हैं इसकी क्वालिटी मुझे काफ़ी बढ़िया लगी थी, जो कि मैंने आपको फुल वीडियो में इसका जो रिस्पॉन्स है वो शेयर किया था और टेस्टिंग करके भी इसको दिखाया था। और ये वाले जो स्पीकर हैं इसको तो आप जानते ही हैं, इसका भी आपको वीडियो मेरे चैनल पे मिल जाएगा, तो वहाँ से आप जाके देख सकते हैं। तो आज की वीडियो में मैं इन सबको यहाँ पे कनेक्ट कर लिया हूँ इस वाले एम्पलीफायर में, जिसका आपको टेस्टिंग वीडियो मेरे चैनल पे मिल जाएगा। MT21 है, काफ़ी बढ़िया साउंड निकालता है, जो कि ये ZK-TV21 है, इसका जस्ट छोटा भाई है ये। लेकिन इसमें भी आपको जो आईसी लगी है वो काफ़ी बढ़िया आपको साउंड निकाल के देती है। इसमें जो आईसी लगा है वो HT326C करके जो आईसी है वो लगा हुआ है, जो कि ब्रिज मोड में काम करती है सबवूफर के लिए। और बाकी सेटेलाइट स्पीकर के लिए 40 वाट, मतलब एक आईसी से 40 वाट रिलीज़ करती है। तो इस तरीके से यहाँ पे मैंने इसमें 6 स्पीकर लगा दिए हैं साउंड बार के लिए। और एक हमारा जो सबवूफर का आउटपुट है वो मैंने यहाँ पे अभी नहीं लगाया, ये जस्ट एक एक्सपेरिमेंट करके देख रहा हूँ कि इन सबको कनेक्ट करने के बाद इसका जो साउंड है वो किस तरीके से निकल के आने वाला है। तो आज की वीडियो में हम यही टेस्ट करेंगे। तो यहाँ पे मैं सारा चीज़ यहाँ पे कनेक्शन कर लिया हूँ, सेटअप कर लिया हूँ। यहाँ से मैंने SMPS का पावर भी इसमें दे दिया है और ब्लूटूथ हमारा ऑन है, यहाँ पे आप देख सकते हैं LED ब्लिंक कर रही है। और अभी मैं इसमें छोटा सा आपको एक साउंड टेस्ट करा के दिखाऊंगा कि इसकी जो वॉइस की क्लैरिटी है वो किस लेवल की होने वाली है, क्योंकि मुझे जब मैंने इसको चेक किया तो मुझे काफ़ी बढ़िया लगा। तो एक बार मैं आपको चेक करा देता हूँ कि इसकी जो साउंड क्वालिटी है वो किस लेवल की होने वाली है। तो यहाँ से हमारा गाना प्ले हो चुका है। इसमें गाइस मैं यहाँ पे जो ट्रेबल है उसको फुल कर दिया हूँ। ट्रेबल के कारण इसमें जो हमें क्लैरिटी आ रही है वो काफ़ी बढ़िया लग रहा है मेरे को। और यहाँ पे मैंने इसका जो सेटेलाइट स्पीकर का जो बेस है उसको भी मैंने यहाँ पे फुल कर रखा है। और सबवूफर वाला यहाँ पे कोई ऑप्शन ही नहीं है, क्योंकि सबवूफर अभी मैंने इसमें कनेक्ट नहीं किया है। तो यहाँ पे जो क्लैरिटी निकल के आ रही है वो काफ़ी बढ़िया लग रहा है मेरे को। अभी मैं इसमें कोई दूसरा सॉन्ग प्ले करता हूँ और आपको एक बार इसका भी क्लैरिटी सुना देता हूँ। खासकर ये जो न्यूडिनियम मैग्नेट वाले स्पीकर हैं इसमें से जो आवाज़ निकल के आ रही है वो इन सब स्पीकर से काफ़ी ज़्यादा लाउड निकल के आ रही है, क्योंकि इसका जो क्वालिटी होता है न्यूडिनियम मैग्नेट का ये आपको पता ही होगा। और इनक्लोज़र में लगने के बाद और भी काफ़ी बढ़िया साउंड आएगा। जो हमारा साउंड बार का बॉडी है वो बनने के बाद जैसे इसमें इंस्टॉल करूँगा मैं स्पीकर को तो और भी काफ़ी अच्छे से इसमें साउंड आएगा। तो अभी एक बार और इसका हम साउंड सुनते हैं। देखिए जो सॉन्ग का जो यहाँ पे पंच टाइप का जो बज रहा है वो एकदम क्लियर इस दोनों स्पीकर से काफ़ी ज़्यादा आ रहा है। बाकी इन दोनों स्पीकर में इतना पता नहीं चल रहा है, एक साइड ये और एक साइड ये, इन दोनों में इतना पता नहीं चल रहा है। लेकिन ये जो स्पीकर है इसमें काफ़ी बढ़िया से है डिटेलिंग पता चल रही है। और ये जो लाउडनेस की जो आवाज़ आ रही है वो भी इन दोनों स्पीकर से ही आ रही है। और इन दोनों स्पीकर में तो थोड़ा बेस भी है, लेकिन जो लाउडनेस है, जो ट्विटर का जो आवाज़ होता है, जो हमारा हाइस का जो आवाज़ होता है वो इन दोनों स्पीकर से निकल के आ रही है। वॉल्यूम को मैंने आधे से थोड़े ऊपर में रखा है यहाँ पे।
तो गाइस इस वाले बोर्ड का और इन दोनों स्पीकर का कॉम्बिनेशन मुझे काफ़ी बढ़िया लग रहा है, क्योंकि छोटे पैक में ये बड़ा धमाका टाइप का हमारा काम कर रहा है स्पीकर। और एम्पलीफायर भी काफ़ी छोटे साइज़ का है, ZK-TB21 से थोड़ा छोटा ही है। और यहाँ पे जो आईसी लगी है वो भी यहाँ पे 3116 की जगह HT326C करके लगा है, जो कि काफ़ी बढ़िया से इसमें आउटपुट दे दे रहा है। फिर भी गाइस मैं यहाँ पे इन दोनों स्पीकर के बीच में कैपेसिटर का यूज़ ज़रूर करूँगा, क्योंकि यहाँ पे एक तो ये जो 5 वॉट के स्पीकर हैं और दूसरी बात ये है कि इसमें जो पावर है वो ज़्यादा आएगा तो ये स्पीकर ख़राब होने के चांसेस है। तो यहाँ पे मैं इन दोनों के बीच में एक कैपेसिटर का यूज़ ज़रूर करूँगा, जिससे कि हमारा ये जो स्पीकर है वो सेफ़ भी रहे और इससे हमारा जो वॉइस है वो निकल के भी बढ़िया से मिले हमको। खैर वैसे इसमें बेस वगैरह का ऑप्शन मैं ज़्यादा नहीं रखूँगा, इसको मैं ट्विटर के लिए ही यूज़ करूँगा, जो कि हमारा जो कि हमारा वोकल काफ़ी अच्छे से डिटेलिंग से जो कि हमारा जो वोकल होता है गाने का उसको काफ़ी अच्छे डिटेलिंग से ये सुनाने का काम करेगा। तो आज की वीडियो में गाइस इतना ही, मिलते हैं साउंड बार के वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। और इस वीडियो को आप लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, ताकि मैं साउंड बार का वीडियो बहुत ही जल्दी ला सकूं।